So guys, here we are. This is today's car vlog and I'm going towards वर्धमान मॉल. शीशे पे थोड़ी सी गंदगी आपको दिख रही होगी, अभी साफ करते हैं इसको. सी द पॉइंट इज, आज सुबह बहुत ही ज़बरदस्त, शानदार, ज़बरदस्त और जिंदाबाद बारिश हुई. It was a heavy rainy day and I completely enjoyed it. मैंने अपने बहुत सारे पेंडिंग काम आज निपटाए. प्रॉब्लम ये थी कि आज सुबह की क्लास कैंसिल करनी पड़ गई, तो मुझे लगा आज घर बैठ के सारे के सारे इम्पॉर्टेंट काम निपटा दिए जाए. सो हियर वी गो टुवर्ड्स वर्धमान मॉल. दिस इज माय फेवरेट रोड. दिस इज सूरज कुंड रोड, वन ऑफ द बेस्ट रोड्स इन फरीदाबाद. रीज़न बीइंग कि यहाँ पे आपका जो वीआईपी मूवमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा रहता है एंड सर इसलिए इस रोड को बहुत अच्छे से लोग संभाल के, बना के और पूरी केयर के साथ रखते हैं. राइट नाउ, अब आज ये रोड आपको इतनी सूखी लग रही है, बट सुबह ऐसा बिल्कुल भी नहीं था. सुबह बहुत ज़्यादा बारिश हुई है, बहुत ज़्यादा. बिलीव मी, फरीदाबाद में तो सर बाढ़ आ गई थी. दिस सॉन्ग सुपर्ब. तेरे यार तांडी वखरा स्वैग. गाइस, दिस रोड इज सिंपली सुपर्ब, बट कुछ लोगों ने इस रोड को ज़्यादा ही इस्तेमाल, मतलब मैं बोलूँगा ज़्यादा मिस यूटिलाइज करते हैं. अभी एक सामने एक वाला बंदा गया, हर किसी को लेफ्ट हैंड साइड से ओवरटेक कर रहा है. स्टूपिड पीपल, रैश ड्राइविंग और फिर लड़ाइयाँ. आई सिंपली डोंट अंडरस्टैंड व्हाट इज द लॉजिक. लैक ऑफ रोड सेंस. I will show you a blind spot here. This spot, exactly where this car is. We have seen many accidents on this very particular spot, or you can say this stretch of 500 meters. People are coming in super speed and then there's a turn and then they are not able to handle the car. And उसके बाद तो बस पलटी पे पलटी पे पलटी. दो 3 रोल्स खा जाती हैं सर गाड़ियाँ यहाँ पे. See this curve. And this is really very dangerous if you are in high speed. My right side, Mercedes Benz. Here it goes. In my last car vlog, I was going to Noida and there were traffic jams on the other side of the road, not on the my side. And जब मैं शाम को वापस आ रहा था तो भी मेरी साइड पे ट्रैफिक नहीं था. आई वॉज फीलिंग कम्प्लीटली ब्लेस्ड. कुछ और मांग लिया होता भगवान से तो शायद वो भी मिल जाता. कम्प्लीटली ब्लेस्ड एंड देयर इज नो ट्रैफिक प्रॉब्लम इन फरीदाबाद एक्सेप्ट एट 1 or 2 प्लेस. आई विल शो यू दैट प्लेस वेयर दे कैन बी अ ट्रैफिक. बट लुक एट दिस. गाय हमारी माता है, हमको कुछ नहीं आता है. ये यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन होती है एंड इसकी वजह से काफ़ी केओस हो जाता है सड़कों पर. Generally there is no traffic on this road, but I don't think that there should be a traffic problem. शायद कुछ आगे रेड लाइट या कुछ प्रॉब्लम हो. But yes, let me tell you, बारिशों में इस रोड पे बहुत गहरे, ज़रा ध्यान से सुनिएगा, गहरे गड्ढे हो गए थे. तो शायद उन गड्ढों की या तो रिपेयरिंग चल रही हो या उसके अंदर कुछ कहीं फंस गया हो. ये रोड बिल्कुल स्मूथ मिलती है हमेशा. आज शायद पहली बार ऐसा हुआ है कि मैं इस रोड पे रुका हूँ बिकॉज ऑफ ट्रैफिक. So guys, here we are. I am out of traffic now. प्रॉब्लम वही थी जो मैंने आपको बताया था कि बहुत सारे बड़े वहाँ पे गड्ढे थे. एंड नाउ एक और ट्रैफिक जैम देखने को मिल सकता है. एंड एज आई सेड, यहाँ भी काफ़ी ट्रैफिक, हैवी ट्रैफिक मुझे लग रहा है.
परहैप्स मुझे शाम की क्लास भी कैंसिल कर देनी चाहिए थी, बट अब निकले हैं तो पहुंच ही जाएंगे। एक नया फ्लाईओवर बन रहा है, ऐसा एक नहीं बहुत सारी चेन ऑफ फ्लाईओवर्स आर कमिंग टू फरीदाबाद, बट जब तक ये बनेंगे तब तक तो जान निकाल देंगे ये हमारी। एंड हियर्स द लेफ्ट टर्न, नाउ आई एम ऑन मथुरा रोड बट आई एम गोइंग ऑन अपोजिट साइड। मुझे जाना इस साइड है पीछे की तरफ, बट मुझे अभी इधर जाना पड़ेगा क्योंकि यू टर्न, एंड इन लोगों ने यू टर्न बनाया यहाँ से 800 मीटर दूर। So approximately 1 kilometer in the wrong direction, then 1 kilometer in the right direction, and then I will be at the same spot. और उसके बाद आएगा वर्धमान मॉल। So it is bit tiring and frustrating or traffic. So कुड़ी कहंदी बेबी पहला जगुआ ले लो, फिर जेना मर्जी प्यार ले लो, प्यार ले लो। तोड़ू सॉन्ग। कहंदी वाली मैं शकीन एक वीगी एक जीन, सूट बटिया शाही जा ले लो, पहला जगुआ ले लो, फिर जेना मर्जी प्यार ले लो, प्यार ले लो। This is super awesome road, except these things. I should say these animals or cow, buffaloes. Look at this. Welcome to Haryana, United States of Faridabad. I've almost reached my destination. Generally it takes me 8 minutes 10 minutes to reach, and today I think मुझे approximately आधे घंटे से भी ऊपर लगा है। Cops are there. Almost there. Just a left turn and I will reach वर्धमान मॉल। हालात देख रहे होंगे आपको सड़कों के, और सुबह यहाँ बहुत घनघोर बारिश हुई थी, इसका प्रूफ आपके सामने। Here is the swimming pool of sector 19. Statutory warning. Enter at your own risk. I hope you are able to listen the sound of the water. So here I am. Journey is complete. It was a tiring journey, 8 minutes journey completed in half an hour. Now I'm ready for the class.